जो आयुर्वेद का सिद्धांत है, स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम, वह हम पूरा कर सकेंगे। जो स्वस्थ है उसकी स्वास्थ्य की रक्षा हम आहार के द्वारा कर सकेंगे। उन आहार के अंग के रूप में प्रयुक्त करने वाली औषधियों में यह एक मुख्य प्रमुख औषधि है। यह तेजपत्ते का आप विविध रूप में सेवन करके इस भयानक बीमारियों से, व्याधियों से आप बच सकते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप इसके काढ़े के रूप में प्रातःकाल उबाल करके पिएं। भोजन में जैसा डालते हैं तो भोजन में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। और इसके अतिरिक्त एलर्जी जैसी जो भयानक बीमारियां बढ़ रही हैं देश के अंदर, सर्दी, जुकाम, कफ जन्य ऐसी बीमारियां बढ़ रही हैं। हमारे यहाँ छींकना तो लोगों ने अशुभ माना था, वास्तव में छींकना अशुभ इस रूप में है, वह इंगित करता है कि आपके अंदर आपका जो सिस्टम है कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी है, वहाँ पूरी तरह से सब कुछ ठीक नहीं है। इसका वह परिचायक है आपका सुबह उठ करके छींकना। तो उस छींक को बंद करने के लिए, जीवन के सौभाग्य को बढ़ाने के लिए आप इस तेज पत्ते का काढ़ा बना करके सेवन करें। काढ़ा बना करके इसको पिएं।